बस, गुड, वेरी गुड। एक्सेल, रिलैक्स, वाओ वाओ, वेरी गुड, वाओ, बहुत बढ़िया। देख सकते हो कि छोटा है, इधर को जा रहा। पहले इसको करते हैं पैर, वेरी गुड। एक बार ऐसे देख सकते हो, ये पैर अभी इक्वल हो गए हैं। रिलैक्स, ठीक, वेरी गुड। कोई वर्टिब्रा है तो उसको भी एडजस्ट करेंगे। रिजल्ट हैं इस टेक्निक के, और इस टेक्निक को कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट बोलते हैं। वाओ वाओ, छोड़िए, वाओ, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। एडजस्टर से इसकी जो है मसल्स को इम्प्रूव करने के लिए, पेन को रिलैक्स करने के लिए वो करके हाई पूरी निकल जाती है। ये किस डिस्क वाली का प्रॉब्लम आ रहा था, तो क्या क्या दिक्कत हो रहा था डिस्क वाली के बाद? दर्द, पैर में symptom दर्द रहता था, पहले बोन्स पे दर्द आता था पूरा पीठ पे, ये दिक्कत थी। तो आप यहाँ आने के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं? ठीक है, आराम है अभी तो। फर्स्ट अच्छा। टाइम फिटिंग के बाद थोड़ा आराम मिला है। मैंने इनको एक सिटिंग दिया है और एक सिटिंग के बाद आराम बता रहा है। कि मैं इनसे 100% में से रेशियो पूछूं तो कितना है, ये भी हम जान लेते हैं ना, इससे पता चल जाएगा कि आराम मिला तो अप्रॉक्स कितना मिला, है ना। लेकिन मैं इनसे जानना चाहता हूं कि अगर 100% में से पूछूं तो आपको कितना आराम मतलब लग रहा होगा? 85%। 85%। तो मतलब 85% पहली सेटिंग में है, और मैंने ना और भी सेटिंग बताई हैं। मुझे लग रहा है कि मतलब पहली सेटिंग बहुत अच्छा फीडबैक ये दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स, कायरोप्रैक्टिक का बहुत अमेजिंग रिजल्ट